हेलो फ्रेंड्स जो नए भाई लोग होते हैं जिनने नया नया शौक शुरू किया होता है बजीज पैरेट पालने का। उनके दिमाग में हमेशा यही क्वेश्चन रहता है कि हमारे जो बजीज पैरेट हैं कब तक अंडे देंगे, कब तक ब्रीड करेंगे, कब तक एग ले करेंगे। तो दोस्तों ये क्वेश्चन हर भाई के मन में रहता है जो नया नया शौक करते हैं बजीज पैरेट पालने का। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पर बात कर लेते हैं कि जब हम बजीज पैरेट को घर पर लेके आते हैं तो वो कब तक ब्रीड कर पाते हैं। तो दोस्तों उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं या फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं, अगर आपने बजीज पैरेट पालने का नया नया शौक शुरू किया है और बजीज पैरेट आप पालना चाहते हैं या पाल रहे हैं तो दोस्तों बजीज पैरेट कब तक एग ले करते हैं। दोस्तों अगर आप पट्ठे घर पे लेके आते हैं और उन्हें केज या कॉलोनी में डाल देते हैं तो 1 से 2 महीने के अंदर उनका जो है पेयर लग जाता है, आपस में पेयरिंग हो जाती है और 2 महीने में पेयरिंग हो जाती है। और 2 महीने का जो जब हम घर पे लेके आते हैं तो पट्ठे होते हैं 1.5 महीने 2 महीने के, तो वो 4 महीने के हो जाते हैं। तो वो 1 महीने का टाइम और लेते हैं, यानी कि 5 महीने के अंदर वो ब्रीडिंग के लायक हो जाते हैं। जब हम अपने घर पे बजीज पैरेट लेके आते हैं तो मैक्सिमम 3 महीने बाद, 3 या 3.5 महीने बाद जो है हमें उनके अंडे बच्चे देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों जब हम बजीज पैरेट घर पर लेके आते हैं तो वो पट्ठे होते हैं और 2 महीने उन्हें जो है पेयरिंग करने में लग जाते हैं और 1 महीना पेयरिंग मजबूत करने में, और जो है 5वें महीने में जो है अगर हम मटकी या ब्रीडिंग बॉक्स दे देते हैं तो जो बजीज पैरेट होता है उसे सेलेक्ट कर लेता है और अच्छी खासी ब्रीड कर देता है। तो दोस्तों आप 3 या 3.5 महीने के अंदर जो है हमें अंडे देखने को मिल जाते हैं बजीज पैरेट के केज या कॉलोनी में। दोस्तों होता क्या है, केज में अक्सर जो है बजीज पैरेट के जो एग हैं वो लेट आते हैं, क्योंकि केज में जो बजीज पैरेट होता है वो केवल सिंगल पेयर होता है, सेपरेट में होता है, तो उसे ब्रीडिंग करने का एक्सपीरियंस भी नहीं होता है, मेटिंग कर नहीं पाता है और इसी वजह से जो है वो बार बार फीमेल के ऊपर चढ़ता है, गिर जाता है, जिस वजह से मेटिंग बहुत लेट हो पाती है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि मेटिंग नहीं हो पाती है ठीक से तो एग भी अनफर्टाइल हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों कॉलोनी में ऐसा नहीं होता है, कॉलोनी में और बर्ड्स के देखा दूनी सब मीटिंग कर लेते हैं और कॉलोनी में जो है सेपरेट केज के मुकाबले ब्रीड भी बहुत जल्दी हो जाती है। तो दोस्तों ये फ़र्क पड़ता है केज और कॉलोनी में। लेकिन अगर आप अपने घर पे बजीज पैरेट पालना चाहते हैं और बजीज पैरेट लेके आना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि बजीज पैरेट का जो शौक़ है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी ब्रीड करते हैं बजीज पैरेट और बहुत ब्यूटीफुल देखने में भी लगते हैं और उनका जो साउंड है वो भी बहुत अच्छा होता है। तो अगर आप बजीज पैरेट पालना चाहते हैं या पाल रहे हैं तो पालते रहिए, और अगर पालना चाहते हैं तो ज़रूर पालिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।